वेलकम टू माय फर्स्ट यूट्यूब ब्लॉग। आज हम आए हैं रन घाट, जो कि है सरगुजा में। हम रन घाट पहुँच चुके हैं और मैं आपको दिखाती हूँ कि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, सब कोई पिकनिक बनाने आए हैं। चलो अब हम चलते हैं ऊपर की ओर, देखते हैं क्या क्या है। देखते हैं वाटरफॉल कितना अच्छा है यहाँ पर, ठीक ही है। आइए और आगे ज़्यादा पानी तो नहीं है, आप इसके और आगे जाना चाहें तो आप जा सकते हैं, बाकी मैं तो नहीं जा रही। अच्छा, तो अब हम लोग घर चलते हैं और हमारा ब्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। ओके, बाय बाय।